अभी तक अगर आपको प्लम्बर या इलेक्ट्रीशियन का नंबर चाहिए होता था तो आप अपने पड़ोसियों से पूछते थे, लेकिन इस एक ऐप ने प्लम्बर और इलेक्ट्रीशियन को एक ऑनलाइन ऐप पे डाल के 8,000 करोड़ की कंपनी बना दी और शायद आपने भी इसका यूज किया होगा। 2014 में अभिराज सिंह और उनकी टीम ने स्टार्ट की अर्बन कंपनी। इन्होंने एक प्रॉब्लम को नोटिस किया, घर पे छोटे काम के लिए रिलायबल प्लम्बर या इलेक्ट्रीशियन मिलना बहुत मुश्किल होता है। कभी वो लेट आते हैं तो कभी काम खराब, तो कभी तो मिलते ही नहीं है। तो इन्होंने क्या किया, एक सिंपल सा सिस्टम बना दिया। अर्बन ऐप खोलो, सर्विस सिलेक्ट करो और टाइम चूज करो और बंदा सीधे आपके घर पे। सिर्फ प्लम्बिंग नहीं, सैलून, क्लीनिंग, एसी रिपेयर, सब कुछ एक ही ऐप पर। और इनका सबसे स्मार्ट मूव ये था कि इन्होंने लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व की और सर्विस प्रोवाइडर्स को भी काम दिया। आज अर्बन कंपनी इंडिया ही नहीं, दुबई, सिंगापुर जैसे मार्केट्स में भी एक्सटेंड कर रही है और बन चुकी है $1 बिलियन स्टार्टअप।